अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने लगी हूँ फिंगर चिप्स आलू सूजी के। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले हम फ्राइंग पैन में यहाँ पर डालेंगे हाफ कप के करीब पानी और अब इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड कर देंगे, जिसमें जाएगा 1 चाय का चमचा नमक, 1/4 चाय का चमचा जाएगी पिसी हुई काली मिर्च, हाफ चाय का चमचा जाएगा इसमें कुटी हुई लाल मिर्च का। मिक्स कर लें इनको ताकि नमक जो है वो पानी में डिज़ोल्व हो जाए। अब मैंने यहाँ पर 1 कप से थोड़ी कम ली है सूजी, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब आहिस्ता आहिस्ता हमने इसमें पानी ऐड करते रहना है और सूजी को मिक्स करते जाएंगे। और बस आपने मेक श्योर करना है कि कोई लम्प स्पेस में ना रहें और अच्छे से हमारा सूजी का जो मिक्सचर है वो रेडी हो जाए। तो तकरीबन मैंने इसमें 2 मग पानी ऐड करा है और 1 कप में यानी 2 मग पानी मैंने इसमें ऐड किया है। और यहाँ पर देखें, बस सूजी जो है वो हमारी ऑलमोस्ट डन है। ये देखिए सूजी हमारी रेडी है। फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे, उसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे मैंने 4 मीडियम साइज़ के लिए थे आलू और उनको मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है। अब इसमें भी हम कुछ स्पाइसेस डाल देंगे, जिसमें मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून नमक, 1/4 चाय का चमचा इसमें जाएगा पिसी हुई काली मिर्च और हाफ़ चाय का चमचा इसमें जाएगी कुटी हुई लाल मिर्च। जो हमने सूजी में डाला था वही हम इस आलू में भी डालेंगे और इसको आप अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। कि आलू जो है वो हमारे अच्छे से मैंने स्पाइसेस के साथ उसको मिक्स कर लिया है। और अब जो हमने सूजी रेडी की थी वो हम इसमें डालेंगे और इन दोनों चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स कर लेना है। ये देखें आलू सूजी का बैटर। यहाँ पर देखिए हमने आलू सूजी का थोड़ा सा लेना है पोर्शन और इस तरीके से अपनी हथेलियों के दरमियान में आप इसको रोल करेंगे तो ये एक फिंगर की शेप आ जाएगी। और इसी तरह से हमने सारे तैयार कर लेंगे। और अगर आपको लग रहा हो कि आलू सूजी आपके हाथों पे चिपक रहा है तो आप अपने हथेलियों को ऑयल के साथ ग्रीस कर लें और उसके बाद आप प्रिपेयर कर लें तो आसानी से तैयार हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए हमारे फिंगर चिप्स हो गए हैं तैयार और बस अब हमने इनको फ्राई करना है। ऑयल हमारा गरम है और अब हम इसमें डालते हैं अपने आलू सूजी के फिंगर चिप्स। अभी मैंने आंच इसकी मीडियम की हुई है। ये देखिए हमारा अच्छा सा कलर आ गया है। बस ये अब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इनको निकाल लें। और बाकी के भी अब हम फ्राई कर लेंगे। और एक और बात, फिंगर चिप्स जब आप डालेंगे ऑयल में तो आपने इसको 1 मिनट तक बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। इसमें आपने एकदम से चमचा नहीं चलाना है। 1 मिनट के बाद आप इसको चमचा चलाएंगे। अब हम जब इसकी बबलिंग थोड़ी कम हो जाएगी उस टाइम पे हमने इसमें चमचे को चलाना है।
ये देखिए हमारे तैयार हो गए हैं, इनको भी अब हम निकाल लेते हैं। बहुत अच्छा सा कलर आ गया है इन पे। आलू सूजी के फिंगर चिप्स हमारे तैयार हैं। फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।